हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सुमिताज किचन ब्यूटी कॉर्नर एंड होम रेमेडीज। फ्रेंड्स, विंटर्स आते ही हमें कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, जिसके लिए हम डॉक्टर्स के पास भागते हैं और बहुत सारे मेडिकल ट्रीटमेंट्स लेते हैं, तब भी हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। इसके लिए आज मैं आपको एक होम रेमेडी, एक रेसिपी बताने वाली हूँ जिसको लेकर आपका कोल्ड बिल्कुल ही, कफ एंड कोल्ड आपका बिल्कुल ही 3 से 4 दिनों के अंदर ख़त्म हो जाएगा। ये मेरी 100% गारंटी है। तो आइए अपनी रेसिपी बनाते हैं हम। इसके लिए हम ले लेंगे 2 से 3 चम्मच बेसन, आधी कटोरी चीनी, इसके साथ लेंगे हम 1 चम्मच देसी घी, अदरक कद्दूकस किया हुआ और तुलसी के कुछ पत्ते। अगर आप ये रेमेडी बच्चों को बनाकर देने वाले हैं तो आप तुलसी और अदरक की क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर सकते हैं। अदरक को आप ग्रेटेड ना लेकर आप उसका जूस भी निकाल सकते हैं और साथ ही साथ आप उसका सूखा पाउडर भी डाल सकते हैं। तो आइए अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। ले लेंगे एक नॉनस्टिक फ्राई पैन, इसमें हम डालेंगे अपना 1 चम्मच देसी घी, घी हमारा गर्म हो गया है। डालेंगे इसके अंदर स्लाइस की हुई अदरक और 3 से 4 तुलसी के पत्ते, बेसिल लीव्स और जिंजर की वैसे भी बहुत ज़्यादा मेडिकल प्रॉपर्टीज़ हैं। हमारी अदरक और तुलसी के पत्ते सॉफ्ट हो चुके हैं। डालेंगे इसके अंदर 2 से 3 चम्मच बेसन, पुराने से पुराना भी आपका कफ हो या ज़्यादा से ज़्यादा कफ हो, वो भी इस रेसिपी को आप लेंगे तो आपका बिल्कुल ही 3-4 दिन के अंदर कफ खत्म हो जाएगा। अच्छी तरीके से भूनेंगे, बेसन के लाल हो जाने तक हम इसको भूनेंगे। इसको हमें बिल्कुल सिम गैस पर भूनना है, नहीं तो हमारा बेसन जल जाएगा। बेसन हमारा काफी भुन चुका है। इस रेसिपी को हमें ऐसे ही नहीं ले लेना है, इसकी एक टेक्निक है जिसे मैं आपको रेसिपी बनाने के एंड में बताऊंगी कि इसे हमें किस तरीके से और कब लेना है। बेसन हमारा भुन चुका है। देखिए साइडों में से सारा घी बेसन ने छोड़ दिया है। डालेंगे इसके अंदर पिंच ऑफ काली मिर्च पाउडर। आप यहाँ पर कुटी हुई काली मिर्च भी ले सकते हैं, बहुत थोड़ी सी डालेंगे, भून लेंगे। डालेंगे इसके अंदर 4 से 5 चम्मच शुगर। आप शुगर की क्वांटिटी कम और ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही साथ डालेंगे इसके अंदर 1 गिलास भर के पानी। हमें इस रेसिपी को बिल्कुल पतला पानी की तरह बनाना है। अगर आपको पानी कम लगे तो आप पानी ऐड भी कर सकते हैं बाद में। इसको कंटिन्यूसली हिलाएंगे, ये धीरे धीरे थिक होता जाएगा। पानी डालने के बाद देखिए ये काफी थिक हो चुका है। हमें इसे ज़्यादा थिक नहीं करना है। देखिए हमें इस तरीके से इसको पतला रखना है, क्योंकि ये थोड़ा सा ठंडा होने के बाद थोड़ा सा और थिक हो जाएगा। हमारी रेसिपी बनकर तैयार है। आइए इसको अब हम सर्व कर लेते हैं।
अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे साथ ही साथ में दिए गए बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आप मेरी हर नई नोटिफिकेशन को आपको मिल सके। गैस स्विच ऑफ कर लेंगे और इसे हम सर्व करेंगे। हमारी रेसिपी बनकर तैयार है। गार्निश करेंगे थोड़े से बेसल लीव्स के साथ। आइए अब मैं आपको बताती हूँ कि हमें इसे किस तरीके से लेना है। इस रेसिपी को बनाने के बाद आपने इसको रात को लाइट सा डिनर करने के बाद 1 घंटे के बाद जब आप बेड पर सोने लगे उस वक्त आपको इसको लेना है। पतले पानी की तरह आपको इसको पी लेना है और उसके बाद आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। यहाँ तक कि इसको खाने के बाद आपको पानी भी नहीं पीना है और पीने के बाद इसको अपना मुंह ढककर सो जाना है। 3 से 4 दिन आप इसको लगातार लेंगे और देखेंगे कि आपका कफ और कोल्ड बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। आई होप आपको मेरी रेमेडी पसंद आएगी। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इस रेमेडी से कितना फ़ायदा हुआ है। मिलेंगे एक नई और रेमेडी के साथ, रेसिपी के साथ। टिल देन बाय बाय।